एक सप्ताह के अंदर मुंबई की लोकल ट्रेन में महिलाओं के सामने अश्लील हरकत करने के 2 मामले सामने आ चुके हैं। इन मामलों ने यह दर्शाया कि कैसे महिलाओं को डेली ट्रेन में इस तरह की परेशानी झेलनी पड़ती है। लोकल ट्रेन में महिलाओं की लाइफ को मुंबई की एक फोटो जर्नलिस्ट अनुश्री फडणवीस ने अपने कैमरे में कैद किया है। आज हम लोकल ट्रेन में महिलाओं की लाइफ पर खींची अनुश्री की कुछ फोटोज आपको दिखाने जा रहे हैं। क्या खास है इस फोटो फीचर में? अनुश्री मुंबई की इंडस इमेजेज कंपनी में बतौर फोटो जर्नलिस्ट काम करती हैं। वे ट्रेन में यात्रा करने वाली महिलाओं की फोटोज खींचती हैं और उन्हें अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर अपलोड कर देती हैं। इस फोटो सीरीज को अनुश्री ने ट्रेन डायरीज नाम दिया है। अनुश्री ने अपनी हर पोस्ट में तस्वीरों से जुड़ी कहानियां भी साझा की हैं। मसलन किसी का जन्मदिन हो या कोई तीज त्योहार, सालों से एक साथ यात्रा कर रही ये महिलाएं अपने सफर में इतने अच्छे दोस्त बना लेती हैं कि किसी भी खास मौके का जश्न मनाने से पीछे नहीं हटती। अनुश्री के मुताबिक इन फोटोज को लेने का मकसद लोकल ट्रेन में ट्रेवल करने वाली महिलाओं की लाइफ को दिखाना है। अनुश्री बताती हैं कि कुछ महिलाएं खुशी खुशी तस्वीरें खींचने देती हैं, तो कुछ ने आपत्ति जताते हुए इन्हें पुलिस थाने तक घसीट लिया है। अनुश्री की ये फोटोज सोशल मीडिया में खूब वायरल हो रही हैं।